Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, date 19/11/20 as W then day is today Thursday. Today I will teach you sound of U. Read and write. यू की साउंड आपको पता होती है अ और एन की साउंड न, अ न अन। अब हम अन की फैमिली के वर्ड्स को पढ़ेंगे, ठीक है। जी की साउंड होती है ग और अन, ग अन गन। आर की साउंड होती है र, र अन रन। एफ की साउंड फ अन फन। यू की साउंड आपको पता है अ और पी की साउंड प, अ प अप। सी की साउंड होती है क, अ प कप। टी की साउंड ट, ट अ प टप। पी की साउंड प, अ प पप। यू टी अट। यू की साउंड अ, टी की साउंड ट, अ ट अट। एच की साउंड ह, अ ट हट। सी की साउंड क अ ट कट। एन की साउंड न, न अ ट नट। ओके, इसको आप फोनिक साउंड की हेल्प से अच्छे से पढ़ेंगे यू की साउंड को और कॉपी पे राइट करेंगे अच्छे से। ओके।